हे गाइस, माय नेम इज डॉक्टर चंदन, होम्योपैथिक स्पेशलिस्ट एंड फाउंडर ऑफ डॉक्टर चंदन हेल्थ केयर। आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास है क्योंकि मैं इस समय आपको जो बताऊंगा वो है वायरल इन्फेक्शन के बारे में। आज का जो टॉपिक है वो है वायरल इन्फेक्शन, ठीक है। इसी के बारे में बताऊंगा, आपको फुल डिटेल में जानकारी दूंगा, साथ में मैं कुछ सटीक दवा बताऊंगा, साथ में मैं कुछ प्रिवेंशन बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने वायरल इन्फेक्शन मतलब बुखार की जो वायरल फीवर होता है उसको कंट्रोल कर सकते हैं, उसको प्रॉपरली ठीक कर सकते हैं विदाउट एनी साइड इफेक्ट, ठीक है। तो इस वीडियो को आप बहुत ही ध्यान से समझ के देखिए। इसका जो मैं अभी ट्रीटमेंट बताता हूँ वो बहुत ही सटीक ट्रीटमेंट है और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, सबसे बड़ी बात, ठीक है। अगर आप एलोपैथिक ड्रग्स लेते हैं तो उसका साइड इफेक्ट आता है बॉडी के ऊपर, बहुत ज़्यादा आपकी बॉडी में वीकनेस, एक्सट्रीम कमजोरी आ जाती है जिसकी वजह से बहुत सारी अदर प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं, ठीक है। वायरल इन्फेक्शन होता क्या है? देखो, वायरल इन्फेक्शन एक प्रकार का बॉडी में इन्फेक्शन है वायरस का। मतलब अगर जो फीवर होता है वो वायरस की इन्फेक्शन की वजह से आता है तो उस कंडीशन को हम वायरल इन्फेक्शन बोलते हैं। तो अब मैं आपको बताता हूँ इसको ये फैलता कैसे, मतलब जो वायरल इन्फेक्शन होता है क्योंकि बहुत ज़्यादा वेरी कंटेजियस होता है, मतलब बहुत ज़्यादा एक दूसरे को डायरेक्ट इनडायरेक्ट कॉन्टेक्ट की वजह से इतने तेज़ी से बढ़ता है कि पूछो मत। मतलब 1-2 दिन के अंदर ऐसे लगता है जैसे हॉस्पिटल भर जाते हैं, क्लिनिक्स भर जाती हैं, इतना ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगता है। मतलब सभी, अगर घर में एक बंदे को हो गया तो दूसरे को होना स्वाभाविक सी बात है। अगर आपकी इम्यून पावर कम होती है तो, ठीक है। वजह मेन होती है कि अगर आपका इम्यून पावर मतलब आपकी जो इम्यूनिटी सिस्टम होता है वो वीक होती है, तभी आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है, ठीक है। तो इसमें फैलने का कारण क्या है? जैसे हम अगर कोई इन्फेक्टेड बंदा है, जैसे उसको हाथ मिलाया, उसका रुमाल आप यूज कर रहे हैं या उसके कांटेक्ट में आएगा, जैसे ड्रॉपलेट इन्फेक्शन की वजह से। ड्रॉपलेट इन्फेक्शन का मतलब होता है जैसे आप छींकते हैं या क्या बोलते हैं, थूकते हैं कहीं पे, तो जो उसके वजह से जो आपका सलाइवा होता है वो एटमॉस्फेयर में फैल जाता है। अगर आपका इम्यून पावर कमज़ोर रहता है, इम्यूनिटी पावर वीक रहती है, तो उसके कांटेक्ट में आप आते हैं तो आपको वो इन्फेक्शन हो जाता है जिसकी वजह से फिर बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। लाइक हेडेक देखने को मिलेगा, फीवर देखने को मिलेगा, पूरी बॉडी एक मतलब बहुत ज़्यादा शरीर में दर्द मिलता है। तो इसके सिम्टम्स हो गए, इसके लक्षण के बारे में बताएं, मतलब इसको हाउ टू डायग्नोस, मतलब उसको पहचानेंगे कैसे कि वायरल इन्फेक्शन है। वैसे बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन लगभग सेम ही जैसा होता है, उसमें कोई विशेष अंतर नहीं होता है, लेकिन सिम्टम्स वही आते हैं। जैसे कि आपको एक तो एक्सट्रीम वीकनेस रहेगी, मतलब पूरी शरीर में इतनी कमजोरी लगती है, मतलब चलने फिरने में असमर्थ हो जाएंगे। एक्सट्रीम मतलब बहुत ज़्यादा हेडेक की प्रॉब्लम होगी, सर दर्द बहुत तेज बढ़ जाता है, ठीक है। और क्या बोलते हैं, पूरी बॉडी एकदम कमज़ोर हो जाती है। बहुत मतलब बॉडी का हर एक पोर, मतलब यहाँ से यहाँ हर एक जोड़ दर्द, मतलब पूरी शरीर दर्द, एकदम दर्द, मतलब कुछ करने की इच्छा नहीं करेगी आपकी, इतना ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगता है। मतलब बॉडी एकदम मतलब वीक हो जाती है, कमज़ोर हो जाती है, ठीक है। वैसे शुरुआत कैसी होती है मैं आपको बताऊं तो देखो, सिंपली जब शुरुआत होता है तो हल्का हमें शुरू में सर्दी लगती है, उसके बाद थोड़ा थोड़ा बढ़ता जाता है। सर्दी के बाद गले में खराश बनती है, थोड़ा करने लगेंगे, वो समस्याएं बनती है। उसके बाद धीरे धीरे कफ में तब्दील हो जाता है, मतलब खांसी आने लगती है। फिर एक बार आपका जो टेम्परेचर होता है वो हाई होने लगता है, कभी कभी तो बहुत ज़्यादा, लगभग 98 से समथिंग 103 तक इसका फीवर जाता है, ठीक है। तो ये सारी सिम्टम्स, उनको ये लक्षण आपको देखने को मिलेंगे। अगर ये सब सिम्टम्स आते हैं तो ये वायरल इन्फेक्शन के सिम्टम्स होते हैं, ठीक है। इससे आप इजीली डायग्नोस कर सकते हैं कि उसको वायरल इन्फेक्शन का प्रॉब्लम है, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं प्रिवेंशन की, मतलब इससे बचाव कैसे कर सकते हैं। मतलब विदाउट मेडिसिन इसका बचाव भी किया जा सकता है। तो उसके लिए मैं एक दवा भी है, वो मैं लास्ट में मैं बता देता हूँ, तो वो भी लेते हैं तो डेफिनेटली। बाकी मैं जो कुछ प्रिवेंशन है वो भी बता देता हूँ। देखो, अगर आपको आपके घर में किसी को वायरल इन्फेक्शन की प्रॉब्लम हो चुकी है तो कोशिश कीजिए कि उसकी जो तौलिया हो गया या रुमाल हो गया, ये सब बिल्कुल भी ना यूज करें तो बेहतर है, ठीक है। और उससे थोड़ी सी दूरी बना के रखें। जो सुनने में थोड़ा ख़राब लग रहा है लेकिन ये ज़रूरी है। और अगर आप बहुत ज़्यादा कहीं बाहर घूमने जाते हैं, क्योंकि जब एक साथ होता है तो सभी लोगों को होता है, तो आप अपने क्या बोलते हैं चेहरे को ढक कर जाइए, रुमाल से बांध सकते हैं, नहीं तो आजकल मास्क आते हैं वो यूज़ कर सकते हैं। कोशिश कीजिए कि बचाव करें। और दूसरी की चीज़ों से, और अगर जिसको ये प्रॉब्लम है तो उनसे थोड़ा दूरी बना के रखिए। उनका कपड़ा वगैरह मत यूज कीजिए, मतलब बनियान शर्ट ये सब कुछ भी मत यूज कीजिए। ये सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा। और सबसे मेन जो इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि अगर बाहर का खाना आप खा रहे हैं तो बिल्कुल बंद कर दीजिए। और खाना हमेशा बॉयल्ड खाना खाइए, मतलब ये है कि पका हुआ खाना खाइए। कभी भी इस समय कच्चा खाना आपके लिए हो सकता है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, लेकिन आप कोशिश कीजिए कि पका हुआ खाना खाएं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। बाकी जितना आप अपने हाइजीन को मेंटेन कर लेंगे उतना आपके लिए बेहतर होगा। साफ़ सफाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और आपका खाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपको इस इन्फेक्शन से बचाने के लिए। तो कोशिश कीजिए एकदम साफ़ सफाई से रखिए, ठीक है। अब आते हैं मेन पार्ट के ऊपर जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है कि होम्योपैथिक ट्रीटमेंट। मैं इसमें आपको ऐसी दवाएँ बताता हूँ जिसकी मदद से आप प्रिवेंशन भी कर सकते हैं। अगर आपको इन्फेक्शन होता है, अगर आपको उस चीज़ से प्रॉब्लम हो रही है तो उसका आप ट्रीटमेंट भी, मतलब वो दवा लेते हैं तो आपको आराम
आराम मिल जाएगा। प्रिवेंशन की बात करें तो एक हमारी होम्योपैथिक दवा आती है इन्फ्लुएंजाना 200 पावर में। अगर आपको किसी घर में किसी को अगर आपको हो गया है तो आप इन्फ्लुएंजाना की लगभग 2 से 3 बूंदें सुबह शाम लगभग 2 से 3 दिन ले लीजिए। उसके बहुत चांसेस घट जाते हैं आपको वायरल इन्फेक्शन होने के। अगर आपको वायरल इन्फेक्शन हो चुका है तो भी आपको करना क्या है कि इन्फ्लुएंजाना की 200 पावर में उसको दिन में एक बार सुबह लगभग 2-3 बूंदें ले लीजिए। और मैं 2 दवाएं और बता देता हूं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं अगर आपको वायरल इन्फेक्शन होता है तो। ठीक, नंबर 1 है एलियम सिपा। अगर बहुत ज़्यादा एक्रिड डिस्चार्ज हो रहा है आपकी नाक से, मतलब नाक से आँख से इतना ज़्यादा कि उसका पानी से जो होता है ऐसा लगे कि जल जाए, मतलब नमक मिर्च जैसा लग रहा हो, ठीक है, तब आपको एलियम सिपा लेना है। 200 पावर में आप लगभग 3 से 4 दिन, अब जैसे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो हर 2-2 घंटे पर 2-2 बूंद ले लीजिए। उसके बाद जब आराम लग जाए तो आपको सुबह और दोपहर शाम दिन में 3 बार आपको लगभग 1 हफ्ते ले लीजिए, आराम मिल जाएगा। ठीक है, और नेक्स्ट जो कि अगर केवल आपको रनिंग नोज हो रही, मतलब बहुत ज़्यादा आपके केवल नाक बह रही है, छींकें आ रही, बहुत ज़्यादा सर दर्द हो रहा है, तो उस केस में आपको करना क्या है कि एक आती है दवा यूफ्रेसिया। ठीक है, यूफ्रेसिया को 200 पावर में आपको लेना है। जैसे मैंने एलियम्स में बताया 200 बूंद को अगर ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो 2-2 घंटे पर लेना है, नहीं तो सुबह दोपहर शाम लीजिए। 1 हफ्ते तक डेफिनेटली आपकी जो वायरल इन्फेक्शन की समस्या होती है वो भी खत्म हो जाएगी। एक दवा और मेंटेन में करना चाहूँगा क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अगर आपको जैसे वायरल इन्फेक्शन में मोस्टली होता क्या है, जैसे आर्द्र वाला समय होता है, ठीक है, अगर आप भीग कर आए हैं, कुछ हुए हैं, तो आप एकोनाइट की 200 पावर की लगभग हर 2 घंटे पे 2-2 बूंद ले लीजिए लगभग। जब आपको आराम लग जाता है तो TDS में लीजिए, आपको ये वायरल इन्फेक्शन की समस्या खत्म हो जाएगी। ठीक है, आशा करते हैं आपको ये जानकारी आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। लास्ट में अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है, XYZ कोई भी समस्या होती है, नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं डेफिनेटली उसका आंसर दूंगा। और साथ में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। देखो, वीडियो को शेयर करना बेहद जरूरी है जिससे दूसरे लोग भी इस चीज़ का लाभ उठा सकें और अपनी समस्या का समाधान कर सकें। ठीक है, तो थैंक यू सो मच। ऐसे ही बार बार हमारे वीडियोज़ को देखने के लिए, आप प्यार देने के लिए आपको तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच।